भाई कभी ऐसे गिलहरी को खाना खाते हुए देखा क्या आपने? एक बार देखना यार, बहुत सुकून मिलेगा। और अगर आप ही नहीं दाना डाला होगा तो बहुत अच्छा लगेगा आपको इनको खाते हुए देखे। इनका खाने का तरीका बाकी सबसे अलग है यार, बहुत सुंदर लगता है। देखिए कैसे प्यारा सा, कितनी चंचल है देखो इनके। सच में बहुत अच्छा लग रहा है। वाह।